तुर्की के कानून के मुताबिक हर कोई बशमुल तहफ हासिल करने वालों को शादी करने या तलाक लेने का हक हासिल है ये वीडियो शादी और तलाक के अमल की वजाहत करेगी और किसी भी तकरीब के दौरान आपके हकूक और जिम्मेदारियों के बारे में कुछ सवाल के जवाब देने में मदद करेगी तुर्की में आपको मजहबी शादी की तकरीब की इजाज़त है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी शादी को हुकूमत ने तस्दीक किया है सरकारी शादी करने के लिए आपको इस जिले की म्यूनिसपैलिटी में अपनी शादी का रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करना चाहिए जहां आप या जिस शख्स से आप शादी करना चाहते हैं रजिस्टर्ड है अगर आप पहले से ही अपने मुल्क में बाबता तौर पर शादीशुदा हैं, तो आपकी शादी को तुर्की में तस्दीक किया जाता है रजिस्ट्रेशन के वक्त काम के सामने अपनी शहरी हैसियत का जिक्र करना हमेशा याद रखे तुर्की के कानून के तहत अठारह साल ऐसी ज्यादा उम्र का एक रजामंद गंवार और कुारी औरत के दरमियान शादी को तस्सीम किया जाना चाहिए ताहम अगर आपकी उम्र अठारह साल ऐसी कम है मगर आपके गैर मामूली हालात है तो अदालत आपको इजाजत दे सकती है याद रहे की दोनों पार्टियाँ म्यूनिसपालिटी में मौजूद होनी चाहिए आप म्यूनिसपालिटी से चेक कर सकते हैं जहां आप अप्लाई करना चाहते हैं कि आपको कौन से दस्तावेज फराम करने की जरूरत है आमतौर पर इनमें शादी की दरखास्त शनाख्ती दस्तावेजा सेहत की रिपोर्ट्स, तस्वीर कमारगी का सर्टिफिकेट शामिल होता है

आप इस दौरान एक निजी वकील की खिदमत हासिल करना चाहेंगे अगर आप इसके मुताहमल नहीं हैं, तो आप अपने शहर की बार एसोसिएशन से रुजू कर सकते हैं जहां आप रजिस्टर्ड हैं, और कानूनी इमदाद की दरखास्त कर सकते हैं आपकी दरखास्त का जायजा लेने के बाद वो फैसला करेंगे कि आया आप कानूनी इमदाद की खिदमात के लिए अहल है या नहीं याद रखें जब बच्चों की तहवील की बात आती है तो तलाक के बाद ऐसे मामले पर फैसला करने का कानूनी इख्तियार सिर्फ एक जज को हासिल होता है आपकी तलाक के बाद आपको 20 काम के दिनों के अंदर अपनी में में तब्दील के बारे एंड सिविल रजिस्ट्री डिपार्टमेंट और, और प्रोविजनल डायरेक्टरेट ऑफ माइग्रेशन मैनेजमेंट को मुतला करना चाहिए यह वीडियो सिर्फ मालूमी मकासद के लिए है जो गैर मुनाफा पक्ष रेफ्यूजी सॉलिडेरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की तैयार की है